बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला का शुक्र है मैं ठीक हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से हों। प्यारे व्यूवर्स, आज हम अपने प्यारे से किचन में बना रहे हैं खांसी नज़ला ज़ुकाम से बचने के लिए एक मज़ेदार सा कहवा, जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत शौक़ से सारे पियेंगे इंशाल्लाह, और जो है नज़ला ज़ुकाम दोबारा नहीं होगा। प्यारे व्यूवर्स, ये मेरे पास जो है अदरक मैंने लिया है और जायफल ली है। इसको मैं कूट लूँगी अच्छी तरह। एक इसमें पैन में डाल के, चाहे आप इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं, और फिर मैं इसको जो है जो पानी में डाल दूँगी पकने के लिए रख दूँगी। और इसके अंदर मैं अब डालूँगी दालचीनी का पाउडर। दालचीनी का पाउडर हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पक चुका है और ये देखिए हमारे व्यूअर्स, हमारा जो कहवा बिल्कुल तैयार है। जब कहवा तैयार हो जाए कप में डाल के, तो इसके अंदर 1 चम्मच जो है शहद का डालें। शहद हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।